हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। आज हम आए हैं आरियल दुकान, मतलब ये देखिए, ये दुकान का नाम मतलब आरियल कुछ नाम है। तो मतलब अब मेरा जो फ्रिज ख़राब हुआ था वही मतलब लेने के लिए नया आए हैं। वो बेच दिया था, करंट मारा था, दूसरे वीडियो में बताया था आप सबको ना। ये देख लीजिए, दुकान पे अभी जा रहे हैं गाइस। अच्छी दुकान है गाइस, देख सकते हैं आप। ये जो फ्रिज है वही फ्रिज मतलब मैं लिया, मतलब मान के वही 15,000 हो गया टोटल, मतलब MI पे लिया हूँ ना, इसलिए अंदर का देख सकते हैं आप सब कैसे है। गाइस कमेंट में जरूर बताना कैसा है गाइस।